वेलकम टू माय जंगल। ये परिंदा गिद्ध के नाम से जाना जाता है। ये हमारे माहौल को साफ सुथरा रखता है। मुर्दाखोरों का गोश्त खाता है जिससे हमारे माहौल साफ सुथरा रहता है। गले सड़े जानवरों का गोश्त खाता है। मुर्दार जानवरों का यानी खात्मा करता है। इसकी छाल बहुत ही मजबूत होती है जो कि जानवरों की चमड़ी फाड़ने में मददगार साबित होती हैं। इनके पंजे बहुत मजबूत होते हैं। ये अक्सर जंगलात में ही पाए जाते हैं। शहर मोहल्लों में कम ही दिखाई देते हैं। शेर बिल्कुल इनका शिकार नहीं करते। शाम होने को है, सारे गिद्ध अपने अपने घरों को रवाना हो चुके हैं। गिद्ध की नज़र बहुत ही तेज रहती है और ये शिकार की तलाश में रहते हैं। इनके सूंघने की और नज़र की सलाहियत ही बहुत तेज़ होती है। ये अपने शिकार को दूर से सूंघ सकते हैं और देख सकते हैं। कई किलोमीटर दूर से इनकी नज़र पड़ जाती है। ये कई दिन तक बगैर खाए पिए भी जिंदा रह सकते हैं। ये अक्सर दरख्तों पर बैठना पसंद करते हैं और पहाड़ों में जाकर छुपे रहते हैं। ये परिंदा दरख्तों पर बैठने से ज़्यादा उड़ान में खुशी महसूस करता है। ये ऐसी ऊंची जगह पर बैठते हैं कि कोई जानवर वहां तक पहुंच ना सके। चील कौवे इनसे दूर रहते हैं। शेर घूर घूर कर गिद्ध को देखता रहता है। गिद्ध अपनी ही मस्ती में मस्त रहते हैं। मजे की बात यह है कि गिद्ध का कोई भी जानवर शिकार नहीं करता। नर मादी अंडे देती है और मादा उन अंडों का ध्यान रखता है और बच्चों की परवरिश करता है। शाम होते ही अपने अपने घरों में चले जाते हैं। गिद्ध कई किस्म के होते हैं। इनका कलर वाइट भी होता है। वाइट गिद्ध बहुत अच्छे लगते हैं ब्लैक की निस्बत। शेर भी अपने खाने की तलाश में है मगर इसके सामने सिर्फ गिद्ध ही है। लेकिन ये गिद्ध को बिल्कुल भी नहीं खाता। बहुत से जानवर हैं जो अपने अपने घरों के लिए रवाना हो रहे हैं। रात होते ही ये अपने घरों को रवाना हो जाते हैं। गिद्ध एक मस्त माहौल परिंदा है। इनका हाफजा बहुत ही कमज़ोर होता है। इन्हें कल की बात आज याद नहीं रहती। ये अक्सर गिरवाओं में रहना पसंद करते हैं और जब शिकार करते हैं तो पूरा गिरवा ही एक जगह पर हमला बोल देता है। नर मादी बहुत ही खुश अंदाज में एक ही साथ बैठे हुए हैं। गिद्ध लगभग 50 साल तक जिंदा रह सकता है। ये एक लंबी जिंदगी गुजारते हैं। ये नेचर को पसंद करते हैं और माहौल को साफ सुथरा रखने में अहम किरदार अदा करते हैं। गिद्ध बहुत ही ऊंचा उड़ान भर सकता है लेकिन ये ज़्यादा दूर तक नहीं जाते। गिद्ध दूसरे जानवरों की निस्बत बहुत दूर दूर रहता है। जब koई बड़ा शिकारी इनके शिकार पर हमला कर दे तो ये वहां से रफू चक्कर हो जाते हैं और उसके जाने का इंतज़ार करते हैं। शाम होने को है, हमारी वीडियो का इख्तिताम हो चुका है और मैं भी अब अपने घर के लिए रवाना हो रहा हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा।